अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं सब? इस वक्त मैं मौजूद हूँ गोल मार्केट F7 इसमें जो कि जिसमें गोल्डन ड्रैगन वाली मार्केट जिसमें डिफरेंट रेस्टोरेंट्स हैं। तो उसमें अभी हम ट्राई करने लगे हैं CGC। फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रहा हूँ, देखते हैं जो उसके बाद जो भी उसके रिव्यूज़ होंगे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। उसके टेस्ट और उसकी क्वांटिटी के बारे में, प्राइस वैल्यू के बारे में मैं आपको बताऊँगा, वेदर वो उस प्राइस में जस्टिफाई करते हैं या नहीं करते हैं। बर्गर बहुत अच्छा था, कोई मसला नहीं था उसमें, टेस्ट भी अच्छा था, उसके इंग्रेडिएंट्स भी अच्छे थे, लेकिन सिर्फ एक मसला था सिर्फ छोटा सा। इतनी प्राइस में वैसे बड़ा आ जाता है। अभी हम कहीं और जा रहे हैं। बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा बर्गर। पेट भरा है, पेट भर के फिर फ़ायदा, ऐसे अच्छेपन का क्या फ़ायदा कि बंदे को फिर कोई और चीज़ खानी पड़ेगी। यार अच्छा है ना, मतलब हम आगे से कुछ और खा लेंगे, लेकिन ट्राई तो हो गया। CGC से तो पेट भरा नहीं था, तो अभी हम आए हैं पता नहीं कौन सी जगह, बहरहाल यहाँ पे एक अफगानी बर्गर मिलता है, हम वो खाने हैं। चले चलते हैं, ट्राई करते हैं। इतने दूर से हमें स्पेशल ये दोनों मेरे साथ वाले यहाँ पे लेके आए हैं कि बड़ा अच्छा बनता है। चलो देखते हैं जाकर। सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाजमी लाइक कीजिए।